अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको बनाना सिखा रही हूँ ग्रेप्स का जूस, यानी अंगूर का जूस। अच्छा, अंगूर का जूस जो है उन लोगों के लिए है जिनको खांसी है और रेशा है, यानी कि गले में रेशा गिरता हो, खांसी हो उनको हद से ज़्यादा। तो आप रात के टाइम इसको बना के पिए 2-3 दिन तक। तो चलें बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें 1 प्याली चाहिए अंगूर, और आधा कप हमें चाहिए चीनी, और 1 कप हमें चाहिए दूध। दूध हमें नीम गर्म दूध चाहिए, ठंडा दूध ना हो। तो चलें बनाना फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये जो अंगूर है ये हम इसमें ब्लेंडर में डालेंगे, और इसके बाद जो चीनी है वो भी इसमें डालेंगे, और उसके बाद ये जो 1 कप हमने दूध लिया था नीम गर्म दूध वो इसमें शामिल करेंगे, और फिर इसको अच्छी तरह से हमने ब्लेंड करना है। अच्छा, इसको हमने 2 से 3 मिनट तक ब्लेंड कर। ये जूस ब्लेंड हो चुका है, अभी हम इसको निकालेंगे। अच्छा, जूस हमारा ये तैयार हो चुका है, और ये जूस जो है जिनको गले में रेशा हो, खांसी हो, तो उसके लिए ये मुफीद है। तो चलेंगे निकालते हैं फिर। और ये देखें, तो चलें ये तैयार हो गया है हमारा जूस। तो तैयार हो चुका है हमारा ये जूस। अगर आपको मेरी ये ग्रेप्स की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना। और ये खांसी के लिए मुफीद है, मैं दोबारा से आपको बता रही हूँ। तो आप इसको ज़रूर खांसी में पीना, गले में रेशा हो, आप इसको बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा, और 3 दिन तक आपको ये पीना है। तो चलें, दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।